अस्सलामुअलैकुम, महक मसाला में खुशामदीद। आज लाए हम आपके लिए चिकन पकौड़े की एक शानदार रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको चाहिए होगी मुर्गी, लंबे पार्चे किए हुए 1 पाव। उसके बाद पिसी हुई अदरक 1 चम्मच, लहसुन पिसा हुआ 1 चम्मच, और नींबू का रस 1 चम्मच। चने का आटा 50 ग्राम, चावल का आटा 50 ग्राम, कॉर्नफ्लावर 50 ग्राम, दही 1 चम्मच और MEHAK चिकन पकौड़ा मसाला 1 पैकेट। सबसे पहले मुर्गी में लहसुन, अदरक और नींबू का रस डालकर मिक्स कर लें और आधे घंटे के लिए रख दें। अब दूसरे प्याले में चने का आटा, कॉर्नफ्लावर, चावल का आटा और उसमें 1 चम्मच दही और MEHAK चिकन पकौड़ा मसाला डाल दें। फिर पानी डालकर उसका बैटर तैयार कर लें। याद रखें कि बैटर गाढ़ा रखना है। अब चिकन को बैटर में शामिल कर लें और उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब तेल को मीडियम आंच पर गरम कर लें और एक एक पीस उठाकर फ्राई करें। 9 से 10 मिनट तक तलें, फिर पलट लें। कलर आने पर तेल से निकाल लें। मज़ेदार चिकन पकौड़ा तैयार है। केचप, चटनी और रायते के साथ पेश करें। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। देखने के लिए शुक्रिया।